ये है स्लोथ, दुनिया का सबसे आलसी जानवर। ये जानवर इतना ज्यादा सुस्त होता है कि अगर ये रोड क्रॉस करने लग जाए तो एक लंबी ट्रैफिक लाइन लग जाएगी। सिर्फ इतना ही नहीं, इसके शरीर के साथ साथ इसका डाइजेस्टिव सिस्टम भी इतना स्लो होता है कि जहां हम इंसान को खाना पचाने में 10 से 12 घंटे लगते हैं, वहीं इसे सिर्फ एक पत्ते को पचाने में 30 दिन तक का समय लग जाता है। ये अपनी जिंदगी का 90% समय सिर्फ पैर पर उल्टा लटके ही गुजार देता है। इसके बारे में एक सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट मुझे ये मिला कि पुराने समय में ये हाथी जितने बड़े होते